Good morning everyone. हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल। गुड मॉर्निंग तो शायरी ने बोल ही दिया है। यहाँ पर जिस टाइम हम रिकॉर्ड कर रहे हैं तो गुड मॉर्निंग हो रही है। तो शायरी ने बोला मम्मा मेरे को भी रिकॉर्ड करना है। उसने खुद ही बोला तो मैंने उसकी रिकॉर्डिंग भी ऐड कर दी है। तो उसने विश किया आप लोगों को। मैंने लास्ट टाइम अपना व्लॉग शेयर किया था, वर्जीनिया बीच हम घूमने गए थे, उसका पार्ट 1। ये है पार्ट 2, क्योंकि फ्रेंड्स मैं आप लोगों के साथ अपना हर जो भी हमने एंजॉय किया वो सब कुछ शेयर करना चाहती हूँ, इसलिए व्लॉग थोड़े लंबे जा रहे हैं, तो आप एंड तक जरूर बने रहें। तो लास्ट टाइम हमने सनसेट देखा था, सनसेट देखने के साथ अपना पार्ट 1 एंड किया था। तो चलते हैं नेक्स्ट पार्ट की तरफ, सेकंड डे की तरफ। प्लीज डू सब्सक्राइब एंड हिट द बेल आइकन। फ्रेंड्स, फिर थी सेकंड डे की मॉर्निंग। हमने अपना ब्रेकफास्ट लिया। ब्रेकफास्ट होटल की तरफ से अवेलेबल था और फिर हम रेडी हुए और चल पड़े अपनी बोट की तरफ। हमने ओशन में एक्सप्लोर करने के लिए बोट बुक की थी। हेलो फ्रेंड्स, तो हम आ गए हैं। अब हम अपनी बोट की तरफ जा रहे हैं। सब वेट कर रहे हैं, बहुत एक्साइटेड माहौल बना हुआ है, बहुत अच्छा वेदर है। I'm the last one to die. तो फ्रेंड्स, हमारी बोट ओशियन के अंदर तक जा चुकी थी और फिर डॉल्फिन्स दिखना शुरू हो गई थी। आप देखना वीडियो में डॉल्फिन्स। You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. You keep it coming, I'ma send you to your mama. Pistol whip, quick clip, get the guns out. Dropping bodies into place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. डॉल्फिन्स देखी, बोट में काफ़ी क्राउड था। अप्रॉक्स सारी बोट फुल थी, क्योंकि वेदर बहुत अच्छा था तो सभी लोग ने ज्वाइन किए राइड। और इस तरह हमारा ये ओशन का एक्सपीरियंस रहा। हम अप्रॉक्स 1.5 घंटा ओशन के अंदर रहे। हमने एक्सप्लोर किया 1.5 घंटा। बहुत अच्छा ये हमारा लाइफ टाइम मेमोरीज का एक्सपीरियंस है। आई होप आप लोगों को भी अच्छा लग रहा होगा मेरे व्लॉग के थ्रू। शहरी और ध्रुव भी बहुत हैप्पी थे, वो बहुत खेल रहे थे, उन्होंने जरा सा भी परेशान नहीं किया। और शहरी ने डॉल्फिन देखी और वो बहुत हैप्पी हो रहा था डॉल्फिन देख के। और ध्रुव भी, क्योंकि वो तो बहुत छोटा है फिर भी वो समझ रहा था फिश को। So friends, our boat ride were about to complete. It was really good and amazing experience for me. We did lots of photography, we did lots of fun. I've really felt the deepness of ocean. It was really amazing experience, guys. So please do subscribe if you like my channel. सो एंड में ये अंकल आए थे और सबको बारी बारी से ये डॉल्फिन की स्केलेटन है इसके बारे में एक्सप्लेन कर रहे थे। ये 25 ईयर ओल्ड स्केलेटन था डॉल्फिन का। ये फीमेल डॉल्फिन थी। तो प्रभु भी इसके बारे में पूछ रहे थे उनसे काफी कुछ, हम रिकॉर्ड कर रहे थे। इट वॉज रियली इंटरेस्टिंग टॉपिक फॉर अस। तो फ्रेंड्स, बोट की सेफ्टी अनाउंसमेंट हो चुकी थी। उतरने के लिए डॉक यार्ड की तरफ जा रही थी। आप देख सकते हैं ये है डॉक यार्ड जहाँ पे हमारी बोट खड़ी थी, जहाँ से हम चले थे और जहाँ पर हम उतरे थे। ये आ रहे हैं प्रभु बच्चों के साथ। बाय।
Bye. Thank you for joining us today. Thank you. It was nice experience. Chal come. सो फ्रेंड्स, बीच से आने के बाद हमने एक इंडियन रेस्टोरेंट पर ब्रेक लिया और उसके बाद सभी बच्चे थक गए थे, हम लोग भी बहुत थक गए थे, तो हम अपने होटल वापस चले गए। फिर इवनिंग में हम फिर से आ गए ब्रॉडवे एक्सप्लोर करने के लिए। मम्मा बेटू आ रही है फोन में फोन में रुका भी ले लो, रुको की तरफ फोन कर लो। बिहारियों की होती ये है। प्यारी बना रहा है। हाँ, प्यारी सी ध्रुव की, प्यारी सी मम्मा की और प्यारी सी बेटू की। ओए देखो, ध्रुव भी बता रहा है, पापा बना रहा है। देखो मेरा क्यूटी धुलू है। क्यूटी डॉल है ध्रुव। हाँ, क्यूटी ध्रुव है। बीच पर खेलने के बाद हम ब्रॉडवे पे वॉक करने आ गए थे। रात में बहुत कूल एंड काम वाली फीलिंग आ रही थी। बीच के किनारे समुद्र की लहरों की आवाज़ बहुत प्यारी लग रही थी और ये जो बैंड है इसके साथ तो और भी अच्छी फीलिंग आ रही थी। ये बैंड मुझे अच्छा लगा, बट मैं पर्टिकुलर इस पर्सन पर फोकस नहीं कर पाई, पर आप सुन सकते हैं फ्रेंड्स। ब्रॉडवे पे बहुत तरह तरह के प्यारे प्यारे कॉन्सर्ट्स और स्ट्रीट बैंड्स चल रहे थे। हमने इसको एक्सप्लोर करने के लिए एक 4 पैडल साइकिल हायर कर ली थी फ्रेंड्स। बहुत प्यारा एक्सपीरियंस है ब्रॉडवे पे वॉक करने के लिए। हाय, What are you doing here? तो हम अभी पैंडल लगा रहे हैं, आप देख सकते हैं हमारे पैंडल। ये है हमारा। भैया आराम से अपना तो हम अपना इस तरीके से साइकिल से 4 व्हीलर है ना, एंड 4 पैंडल साइकिल से अपना ब्रॉडवे कवर करेंगे। सामने कॉन्सर्ट हो रहा है और हम ब्रॉडवे पे रिक्शा पे एक्सप्लोर कर रहे हैं। अच्छा लग रहा है। तो इस तरह के से फ्रेंड्स 4 पैंडल रिक्शा से हमने ब्रॉडवे कवर किया और फिर चल दिए हम कुछ खाने के लिए। फिर हमने बच्चों को कुछ आइसक्रीम्स खिलाई, फिर हम राइड के लिए प्रिपेयर हो गए, बच्चों की राइड्स करवाई हमने। चलो बेटा चलो चलो। ट्रक चलाने जा रहा हूँ। ओके, शैरी ले रहा है ट्रक की राइड। शैरी चला रहा है ट्रक। ये देखो, शैरी ट्रक चला रहा है।
मम्मा का बेटू क्या करने जा रहा है? I'm the last one to die. Pulling up black windows once you go down. चलो बेल्ट बनवा लो. Crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck the drama. Keep it coming, I'ma send you to your mama. It's the whip, quick, quick, get the guns out. Dropping bodies in the place till the sun's out. Can't fuck with me, so don't even try. Cause when the bullets fly, I'm the last one to die. और कैसा लग रहा है आपको राइड करके? अच्छा, तो हम एलिफेंट राइड कर रहे हैं. दिस इज द किड्स राइड बट मॉमीज इज अलाउड विद किड्स, सो वी आर एंजॉयिंग. बाय. तो फ्रेंड्स इस तरीके से हमारा सेकंड डे रहा ट्रिप का. और फिर सभी बच्चों के साथ हम अपने होटल वापस चले गए थे. बच्चों ने बहुत इंजॉय किया, राइड्स की, बहुत हैप्पी थे सारे बच्चे. तो फ्रेंड्स इस तरह हम अपना पूरा दिन हमने अपना इंजॉय किया और हम अपने होटल वापस चले गए. फिर हमें अर्ली मॉर्निंग ब्रेकफास्ट करके निकलना भी था. तो इस तरीके से मेरा रहा व्लॉग का पार्ट 2. तो फ्रेंड्स अगर आप लोगों ने भी मेरे साथ एंजॉय किया हो तो व्लॉग को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें. बाय बाय, फिर मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में.